अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, आज मेरे पास एक स्पार्सिस गो का सेट आया था जिसकी बूटिंग आप देख सकते हैं। जिस तरह पावर की प्रेस कर लेते हैं तो इसकी करंट कंजम्पशन 0.406 पे चली जाती है। ठीक है, तो इसी कंडीशन में हम सबसे पहले पावर आईसी को चेक कर लेंगे, क्योंकि ये मसला ज़्यादातर पावर आईसी से आता है। तो पावर दे के हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि पावर के बगैर कोई करंट कंजम्पशन नहीं था। तो यहाँ पर आप पावर आईसी को देख सकते हैं, जिसके नीचे की साइड जो है वो बहुत ज़्यादा हीट हो रही है। यहाँ पर ये जो कैपेसिटर लगे हुए हैं ये भी शार्ट आते हैं। मीटर के साथ जब चेक कर लेते हैं तो ये शार्ट आ जाती है। तो पावर आईसी को उठा लेते हैं और इसके बाद चेक कर लेंगे। अगर ये कैपेसिटर फिर भी शार्ट आ रहे हो तो इसका मतलब कोई ना कोई आउटपुट की लाइन शार्ट है। अगर शार्ट नहीं आ रहा तो इसी दौरान हमने सिर्फ पावर आईसी को चेंज कर लेना है। पावर आईसी को चेंज करने के साथ हमारा मसला जो है हल हो जाएगा। तो चेक कर लेते हैं पावर आईसी। इसके लिए मैंने इसके ऊपर नई पावर आईसी भी लगाई थी, लेकिन वो भी ख़राब निकली। ठीक है, तो इस वजह से ज़्यादातर मैं जो पावर आईसी लगाता हूँ वो स्क्रैप बोर्ड से निकाल के लगा देता हूँ। पैड्स की क्लीनिंग कर लेते हैं और इसके बाद आईसी को रिबाल करके लगा देंगे। ठीक है, सबसे पहले हमने पैड्स को क्लीन करना है। पैड्स क्लीनिंग के लिए आपने शोल्डर विक को नरम हाथ के साथ लगा देंगे, ऐसा ना हो कि पैड्स आपके साथ ख़राब हो जाए। ठीक है, और इसके बाद कर लेते हैं पावर आईसी की रिबालिंग के लिए मैंने हीट रखी हुई है 250 और ईयर मैंने 100 पर रखा हुआ है। हीट गन में यूज़ कर रहा हूँ क्विक 861 DW का। आप ज़्यादा टेम्परेचर पर भी इसकी रिबालिंग कर सकते हैं, लेकिन कम टेम्परेचर के साथ आप अगर रिबालिंग कर लेते हैं और यूनिवर्सल स्टेंसिल यूज़ करते हैं तो आपके बाल ज़ाया ना होंगे। मतलब एक ही बार में आप पावर आईसी को रिबाल कर पाएंगे। ठीक है, पावर आईसी को मैंने रिबाल कर दी है। लगा लेते हैं पावर आईसी को बोर्ड के ऊपर। सबसे पहले पावर आईसी को प्लेस कर लें, मतलब इसकी नोज़ पॉइंट कहाँ पे है और साथ ही साथ लाइंस लगी हुई होती है बोर्ड पे, उसी के ऊपर आपने इसको बिठाना है। अभी पावर आईसी को लगाने के लिए मैं टेम्परेचर यूज़ कर रहा हूँ 360 और ईयर मैंने रखी हुई है 55 पे। ठीक है, वही क्विक 861 DW का हीट गन है। टेम्परेचर 360 और ईयर मैंने रखी है 55 पर। पावर आईसी को लगाने के बाद इंशाल्लाह सेट को चेक कर लेंगे। शार्ट भी सबसे पहले चेक कर लेंगे और इसके बाद हमने पावर ऑन करके चेक करना है, क्योंकि शार्ट अगर हो और आपने पावर ऑन कर दिया तो हो सकता है कि आईसी भी शार्ट हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बूटिंग मुकम्मल तौर पर क्लियर।